और मैं तुम्हारा पिता बनूंगा और तुम मेरे बेटे और बेटियां होंगे। यह सर्वशक्तिमान प्रभु परमेश्वर का वचन है। 2 कुरिन्थियों अध्याय 6 वचन 18। आपके बेटे और बेटियां कहलाना कितना बड़ा उपहार और आशीर्वाद है, जो हमें आपके प्यारे हाथों में सब कुछ सौंपने और आराम के स्थान में प्रवेश करने के लिए प्रोत्साहित करता है, यह जानते हुए कि आप सबसे स्नेहपूर्वक और कोमल पिता हैं और मैं आपका प्यारा एवं प्रिय संतान हूँ। आमीन। I will be a father to you and you shall be my sons and daughters, says the Lord Almighty. 2 Corinthians chapter 6 verse 18. What a gift and blessing to be called your sons and daughters, which encourages us to cast everything into your loving hands and enter into a place of rest and comfort, knowing you are the most affectionate and tender father, and I am your best beloved child. Amen.